गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में हम साउंड के बारे में जानेंगे। Sound is produced when an object vibrates, causing particles in a surrounding medium to move backward and forth. साउंड कब प्रोड्यूस होती है? साउंड तब प्रोड्यूस होती है जब कोई भी ऑब्जेक्ट वाइब्रेट होता है और उसके जो पार्टिकल्स है वो कभी आगे जाते हैं, कभी बैक आते हैं, कभी आगे जाते हैं, कभी बैक आते हैं। ठीक है, these vibrations create pressure waves altering compressions and expansions। ठीक है, और जो वाइब्रेशंस है वो प्रेशर वेव्स क्रिएट करती है जो कि अल्टरनेटिंग कंप्रेशंस और एक्सप्रेशंस में होती है। कभी वो कंप्रेस हो जाती है, कभी वो एक्सपेंस हो जाती है। ठीक है, that travel through the medium as longitudinal waves to our ears, जो कि एज ए मीडियम और एज ए लॉन्गिट्यूडनल वेव हमारे ईयर्स तक पहुंचती है। नेक्स्ट है स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट्स। इसमें 3 टाइप्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स होती है। फर्स्ट है स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट। A stringed instrument is a musical instrument that produces sound through the vibration of stretched strings, which can be made of nylon, steel or gut. String instruments वो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो कि एक स्ट्रेच स्ट्रिंग से वाइब्रेशन और साउंड प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, और जो वो स्ट्रेच स्ट्रिंग्स होती हैं वो नायलॉन, स्टील एंड गुड से बनी होती हैं। साउंड इज क्रिएटिंग बाय बोइंग, प्लकिंग और स्ट्राइकिंग द स्ट्रिंग्स। बो करना या फिर हम उसको प्लग करते हैं, खींचते हैं जब स्ट्रिंग को, या फिर उसको स्ट्राइक करना, तब ये साउंड प्रोड्यूस होती है। यूजली एम्पलीफाइड बाय अ होलो बॉडी। होलो बॉडी यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स को कहा गया है। Common examples include violin, guitar, cello and harp। इसमें वायलिन आ जाता है, ठीक है, गिटार आ जाती है, सेलो भी आ जाता है। ठीक है, वो एज ए वायलिन ही होता है सेलो, और हार्प भी आ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है विंड और रीड इंस्ट्रूमेंट्स। A reed instrument is a type of wind instrument that produce sound when a player's breath causes a thin piece of cane or metal, the reed to vibrate, setting up sound waves in an air column। जो reed और हमारे wind instruments होते हैं वो कब साउंड प्रोड्यूस करते हैं? वो तब करते हैं जब कोई भी उसको बजाने वाला अपनी ब्रीथ को रीड के साथ थ्रू पास आउट करता है, तब वहां से एयर कॉलम से हमारी आवाज जो होती है वाइब्रेट होती है। ठीक है, और तब साउंड प्रोड्यूस होती है। दे आर कैटेगराइज्ड एज सिंगल रीड और डबल रीड इंस्ट्रूमेंट्स। सिंगल रीड भी हो सकते हैं और डबल रीड इंस्ट्रूमेंट्स भी होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है percussion instruments। Percussion instrument is any musical instrument that produces sound by being struck, shaken or scraped, typically used to provide rhythm or accent in music। Percussion instruments वो instruments होते हैं जब हम किसी भी जब साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है, जब हम उसको स्ट्रक करते हैं, शेक करते हैं या फिर स्क्रैप करते हैं। और ये क्यों यूज होती है? क्योंकि हमने जब म्यूजिक में रिदम लानी होती है तो तब परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट्स का हम यूज करते हैं। These instruments are usually categorized into membraphones, उनको membraphones भी कहा जाता है, एंड आइडियोफोन्स और आइडियोफोन्स भी कहा जाता है। इसके एग्जांपल्स हो गए लाइक ड्रम्स हो गए, तबलाज हो गए, है ना, और हम कह सकते हैं ढोल्स होते हैं। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।